Praise the name of the Lord. Shalom, greetings, hallelujah. Sabko jai masih ki. Thank you, Lord God of Israel. We bless your name this evening. We come into your presence, Lord God, hallelujah. Hallelujah, we come into your presence. We come into your presence. Lord, we come into your holy presence. We exalt you. We exalt you, exalt you, exalt you. Hallelujah. Exalt you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. We bless your name, Lord God. We bless your name. We bless your name. We praise you, praise you, praise you, praise you, praise you. We glorify you, glorify you, glorify you, glorify you. Glorify you. Glorify you, glorify you. Glorify you, glorify you. We bless you, Lord. Lord, we exalt you, exalt you, exalt you. We praise you, Lord, hallelujah. Thank you, Lord God, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Bless you, bless you, bless you. Lord, we come under your blood, Lord Jesus. We come under the blood of the Lamb. We come under the shadow of the blood of the Lamb. Lord, we come under the shadow of the precious blood of the Lamb. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you that your blood is a strong tower. Thank you that your blood is the pavilion of a soul. Lord, that we have been purchased by your precious blood. Lord, you did not redeem us with corruptible things such as silver and gold. But Lord, you gave in exchange the precious, glorious, peerless blood of your Son, the Lord Jesus of Nazareth. Hallelujah. Lord, we are blood related to you. We are blood bought in your presence, Lord God. Thank you, Lord. Lord, I draw the hedge of the blood. Lord, I draw the hedge of the blood, Lord God. I draw the hedge, Lord, the hedge of the blood. Lord, I pray that the blood and the water that gushed out of the side of Emmanuel, may that precious blood and the water wash us. Lord, I pray for fresh mikvah, fresh cleansing. I pray for fresh tevilah, fresh immersion in your Holy Spirit, Lord God. Fresh cleansing in the blood and fresh immersion, Lord, in the waters, soul cleansing waters of the Holy Spirit. Hallelujah, Holy Spirit, breathe upon us in a fresh manner. Breathe upon us, Holy Spirit. Hallelujah. Lord, I pray for each and every one that is connected via internet through this radio frequency. Lord, through these waves that we are connected to each other. Lord, I pray that your angels will be dispatched from heaven. As we meditate upon your word, Holy Spirit, illumine our hearts. Holy Spirit, give us open ear. Give us receptive hearts. Holy Spirit, give us attentive brains and minds, Lord, so that your word is processed through the intellect and passes through our conscience and gets deposited in a bone marrow, Lord. We bless you. Hallelujah. Tere naam ki mahima karte hain. Aaj ki sandhya tere naam ko uncha karte hain, tere naam ko sajda karte hain. Khudaavan tere kalam ko khol, khudaavan tere kalam ke bhedon ko khol, tere kalam ke naye mukashife ko khol khudaavand, aur tere kalam se hamari zindagi tabdeel kar. Yeshu Masih, tere jalali naam mein ye dua hum mangte hain. Amen. Hallelujah. We've been studying on the mystery Babylon. Mystery Babylon is a very profound, very deep subject. And it will take us several hours to really do justice with this subject. And we will go exploring, opening up layer by the illumining presence of the Holy Spirit. Hallelujah, we shall learn His word.
इस कलाम को हम सीखेंगे। मैं आज आपको बता रहा था मिस्री बेबलोन की स्टडी करते करते हम निमरोद के ऊपर मनन कर रहे हैं और दूसरा कैरेक्टर जो हमने देखा वो है मेल्किज़ेदेक। मैंने आपको बताया मेल्किज़ेदेक के विषय में कि वो शेम नहीं है, जैसे कई लोग कह रहे हैं कि वो शेम है, कुछ लोग सोचते हैं सेलेशियल बीइंग है। तो मैंने आपको बताया मेल्किज़ेदेक के विषय में, मलाख राजा ज़ेदेक राइचसनेस एंड ही इज ऑल्सो कॉल्ड मलाख शलोम, शांति का राजा और धर्म का राजा, किंग ऑफ राइचसनेस एंड किंग ऑफ शलोम, किंग ऑफ पीस, ही इज बोथ। एंड नॉट ओनली ही इज किंग ऑफ राइचसनेस एंड किंग ऑफ पीस बट ऑल्सो ही इज द हाई प्रीस्ट ऑफ द मोस्ट हाई गॉड। एल एलियोन का वो महायाजक भी है, और ये जो महायाजक है ये हारून से सुपीरियर है। एक याजक है जो लेविटिकल घराने से आते हैं, लेवी के जीन में से, लेवी के डीएनए में से केवल याजक पैदा होंगे। यहोवा ने लेवी को आशीष दी, यहूदा को यहोवा ने आशीष दी कि यहूदा के डीएनए से केवल राजा पैदा होंगे। लेकिन ये जो हाई प्रीस्ट है मेल्किज़ेदेक, ये किसी के गोत्र से नहीं है क्योंकि इसकी कोई जीनियोलॉजी नहीं है। अगर आपको याद हो मैंने आपको वचन दिए थे ही इज सुपीरियर देन एरन, हारून से सुपीरियर महायाजक है। 110 भजन पढ़िएगा, मैं आपके लिए वचन पढ़ता हूँ, मैंने उस समय वचन पढ़े नहीं, मैं 110 जबूर की ओर आपको लेके चलता हूँ। साम 110 सुने, 110 में क्या लिखा है उसके चौथे वचन में सुने, यहोवा ने शपथ खाई और ना पछताएगा, तू मेल्किज़ेदेक की रीति पर सर्वदा का याजक है, प्रभु तेरी दाहिनी ओर होकर अपने क्रोध के दिन राजाओं को चूर चूर कर देगा, वह जाति जाति में न्याय चुकाएगा, रणभूमि शवों से भर जाएगी। प्रभु कहता है मैंने शपथ खाई और कहा है कि ये मेल्किज़ेदेक सरीखा, हालेलुया, महायाजक है, सुपीरियर महायाजक है, हालेलुया। आपको मालूम भाई और बहनों, परमेश्वर के वचन में ध्यान से देखिएगा, हारून का घराना जिसमें से याजक पैदा हुए, हारून के घराने से शारीरिक फिजिकल याजक पैदा हुए, जब हारून के घराने के याजकों ने पाप किया, अधर्म कमाया, तो यहोवा ने हारून के घराने का नाश किया। जब जब हारून के घराने ने, अब आप देखिएगा एली हारून के घराने से, एली बहुत मोटा हो गया, यहोवा के मार्गों से हट गया है। एली के बच्चे जो हैं सन्स ऑफ ईलाई, बाइबल सेज द सन्स ऑफ ईलाई वर सन्स ऑफ बीलियल, दे वर सन्स ऑफ सैतन। एली के बच्चे शैतान के पुत्र थे, उर्दू की बाइबल में लिखा एली के बच्चे लुच्चे थे, वो यहोवा परमेश्वर को चढ़ाए जाने वाली भेंटों को सैक्रिलेज करते थे, अपवित्र कर देते थे, और जो स्त्रियां यहोवा के तंबू में सेवा करती थी उनके संग जनाकारी करते थे। एली के जो बच्चे थे, जो याजक थे, लेवी थे, प्रीस्ट थे, एली में से जो आगे जनरेशन निकली याजकों की, दे वर अब्यूजिंग देयर पोजीशन बिकॉज दे वर प्रीस्ट, सो दे वर टेकिंग एडवांटेज ऑफ देयर पोजीशन, and God gave them power as being priests of the Almighty. So they were abusing the power. They were abusing their position as Levites, as priests in the house of the Lord, and they were abusing the power that God gave them. So they were making a sacrilege of the offering that people used to bring unto the Lord. जो कुर्बानियां यहोवा को लोग चढ़ाते थे उन्हें अपवित्र करते थे। यहोवा को चढ़ाए जाने से पहले एली के बेटे लोगों से कहते थे कि वो मीट हमें ला के दो खाने के लिए। और दूसरा बदकारी का काम एली के बेटे क्या करते थे, वो हैकल में काम करने वाली औरतों के संग सहवास, फिजिकल रिलेशन बनाते थे। तो यहोवा ने अपना कहर बरसा दिया एली के घराने पर, एली भी मर गया, एली के बेटे भी मर गए लड़ाई के मैदान में। परमेश्वर ने अपनी हैकल को दुश्मनों के हवाले कर दिया। आपको मालूम परमेश्वर कई बार अपनी प्रजा को शत्रु के हाथ में क्यों देता है,
क्योंकि परमेश्वर का क्रोध भड़क जाता है अपनी कौम के पाप के ऊपर। परमेश्वर अपने याजकों को, अपने नबियों को, अपने प्रेरितों को, जो प्रभु यहोवा के मार्गों से भटक जाते हैं, पाप में गिर जाते हैं, उन्हें भी दुश्मन के हवाले कर देता है और असीरी में ले जाता है शैतान, गुलामी में, बंधुआई में, जंजीरों में बंध जाते हैं, चेन्स में। वो मालूम बहुत से लोग चर्चेस के अंदर चेन्स में बंधे, जंजीरों में बंधे, रस्सियों के अंदर जकड़े पड़े हैं लोग। आपको मालूम क्यों? क्योंकि पाप है कलीसियाओं के अंदर, क्योंकि अधर्म है, अधर्मों ने पाप किया है, मंडलियों के अंदर पाप है, यहोवा की पवित्रता को कंप्रोमाइज किया गया है, यहोवा परमेश्वर के वचनों को पांव के नीचे रौंदा गया, यीशु मसीह की वाचा के लहू को तुच्छ जाना गया। इसलिए गॉड विल टर्न ओवर हिज पीपल टू द डेविल सो दैट द डेविल कैन क्लेंस देम। हालेलुया। अगर आप अंगूरों की दाख लता में बने रहे, यीशु मसीह कहता केवल मुझ में बने रहो, एक्सक्यूज मी, अगर आप उस बेल में अंगूरों की बने रहेंगे तो आप केवल बने रहने की वजह से बहुत सा फल लाएंगे। फल लाने के लिए आपको कुछ यत्न नहीं करना, केवल यीशु मसीह में बने रहना, यीशु मसीह में पवित्रता से, यीशु मसीह में धार्मिकता से, यीशु मसीह में सच्चाई से, यीशु मसीह में आत्मा में आपने बने रहना है। तो परमेश्वर की शक्ति, परमेश्वर की सामर्थ, परमेश्वर के बल के द्वारा आप फल लाओगे, और जब आप फल लाओगे तो पिता आपको छांटेगा, काटेगा, लेकिन पिता कभी आपको दुश्मन, शत्रु, शैतान के हवाले नहीं करेगा। लेकिन जब आप पाप, बदकारी करोगे तब प्रभु यहोवा आपको शत्रु के हवाले कर देगा। तो प्रभु ने जो हारून का घराना है, एली हारून का घराना है, एली हारून का पड़पोता है, एली एली के बच्चों को यहोवा ने मार दिया, तो याजकों का घराना खत्म कर दिया यहोवा ने। लेकिन क्या यहोवा के लिए कोई याजक रहा या नहीं रहा? एब्सोल्युटली। जब जब हारून का घराना पाप करता है और पाप की इंतहा तक पहुंच जाता है कि यहोवा परमेश्वर हारून के घराने को काट देता है, तब यहोवा परमेश्वर मलकीसदक के जैसे याजकों को ले आता है। अब देखिए, हारून, हारून के बेटे खत्म हो गए, तो कौन सा याजक आ गया? अब सैमुएल। हालेलुया। जो बचपन से यहोवा के ऐद के संदूक के पास सोता है, यहोवा की हैकल में, और जिसे यहोवा करू तैयार कर रहा है। जो सैमुएल है वो हारून के घराने का नहीं है, वो ट्रेडिशनल प्रीस्ट नहीं है, यह है मलकीसदक के घराने के याजक, जो मलकीसदक के घराने के याजक हैं, काहिन हैं, लावी हैं, वो स्पेशल है। उनके ऊपर खुदावंद का खास हाथ है, उनके ऊपर खुदावंद की खास अनुग्रह है, ग्रेस है, फजल है, और उनके द्वारा खुदावंद बहुत अद्भुत काम करता है। परमेश्वर ने अपनी हैकल को बंद करा दिया जो शिलो में थी, शिलो में कुर्बानियां, शिलो के अंदर भजन कीर्तन करना, शिलो की हैकल के अंदर खुदावंद के आगे परम बनाना सब बंद कर दिया है। अब खुदावंद ने किसके हाथ में सौंप दिया स्पिरिचुअल काम? सैमुएल के। अब सैमुएल कुर्बानियां कहां देता है? सैमुएल पहाड़ों पे जाके कुर्बानियां देता है, जबकि लेवी व्यवस्था में ये लिखा है कि कुर्बानियां केवल यहोवा की हैकल में दी जाएंगी, जो जगवेदियां बाहर वहां पर चढ़ाई जाएंगी, सब कुर्बानियां। लेकिन मलकीसदक जब टेक ओवर करेगा, मलकीसदक सरीखे महायाजक टेक ओवर करेंगे, तब वो इस प्रोटोकॉल में बंधे नहीं रहेंगे। हालेलुया। आप पढ़िए इब्रानियों 5 अध्याय, इब्रानियों 6 अध्याय, इब्रानियों 7 अध्याय। मलकीसदक की जो ऑर्डर है प्रीस्टहुड का, ये है स्वर्ग का ऑर्डर। हालेलुया। अगर आपको याद हो, मैंने आपको सिखाया था कि राजा दाऊद ने तंबू बनाया और उस तंबू में 24/7 आराधना होने लगी। केवल पर्वों के दिन नहीं होती थी आराधना, 24 घंटे। राजा दाऊद ने याजकों के
याजकों का ऑर्डर बनाया, उसे द ऑर्डर ऑफ प्रीस्ट कहा जाता है। हालेलुया, जिसे हम थैंक यू जीसस। आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? मेरी आवाज सुनाई दे रही है आपको? हालेलुया, बताइए मुझे आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? हेलो, हालेलुया। ओके, थैंक यू जीसस, आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है। तो सुनिए, हालेलुया। राजा दाऊद एक अद्भुत व्यक्ति, परमेश्वर का एक अद्भुत जन है। प्रभु उसके लिए गवाही देता है, प्रेरितों के काम 13:22 में, दैट डेविड इज अ मैन आफ्टर माई ओन हार्ट। देर इज नो अदर मैन इन द एंटायर बाइबल for whom God gave such a glorious testimony. David is an outstanding character. God says he's a man after my own heart. The Jewish colloquialism literally means that David is a man who knows the secret route to enter into the heart of God. David has access to the heart of God. David has keys. And you know what are the keys? The keys. One of the prominent keys is worship. David is a worshipper. दाऊद यहोवा की इबादत करने वाला है। बचपन से, जब छोटा सा लड़का है, उसने यहोवा की आराधना करना सीख लिया है। यहोवा की आराधना, यहोवा की परस्तिश, यहोवा की स्तुति, यहोवा के लिए भजन गाना, गीत गाना, यहोवा की आराधना में ठहरे रहना। राजा दाऊद क्या कहता है? कहता है, यहोवा आधी रात को उठ के मैं तेरा धन्यवाद करूंगा। फिर राजा दाऊद कहता है, सुबह रात के पहरों में मैं तेरी स्तुति करूंगा। मतलब 3-3 आवर्स के बाद, पहर होता है 3 आवर्स का, 3-3 घंटे के बाद उठ के मैं तेरी स्तुति करूंगा। फिर राजा दाऊद कहता है, भोर होने से पूर्व मैं उठ के तेरे चेहरे की तलाश करूंगा। ही इज अ वर्शिपर, वो परमेश्वर का आराधक है, भूखा है परमेश्वर का, प्यासा है परमेश्वर का। वो इतना बड़ा राजा बना, इतने महान सिंहासन पे बैठा, सोना चांदी धन दौलत यश गरिमा शौर्य सब कुछ राजा दाऊद के पास है, लेकिन फिर भी वो ये प्रभु यहोवा का भूखा है। उसके जीवन में गलतियां हुई, बहुत गलतियां हुई, ही मेड ब्लंडर्स, ही कमिटेड ब्लंडर्स, बट डेविड इज सच अ फिनोमिनल मैन दैट ही विल ऑलवेज पोर आउट हिज हार्ट बिफोर गॉड। ही विल रिपेंट सो स्ट्रॉन्गली, he will cry out, he'll be an open book before the Lord. He wouldn't hide anything from God. His soul will cling to the Lord. Daud aisa vyakti hai. Yehovah ka talib hai, Yehovah ka mushtaq hai, Yehovah ka bhookha aur pyaasa hai. Khudavand ke peeche daudta hai. Hallelujah, kehta hai. Jaise hirni paani ke naalon, ye jo साम है, ये असाफ के बेटों की है, लेकिन राजा दाऊद की भी ऐसी ही खुदावंद के लिए तलब है। तरसती है मेरी रूह खुदा की प्यासी है, मेरी रूह खुदा की प्यासी है मेरी रूह। तो राजा दाऊद खुदावंद की हजूरी का मुश्ताक है। सबसे पहला काम राजा दाऊद क्या करता है?
वो कहता, आओ हम खुदावंद के ऐद के संदूक को वापस लेके आए। और खुदावंद के ऐद के संदूक को राजा दाऊद लेके आता, नाचते गाते और साज बजाते हुए लोग आते हैं राजा दाऊद के साथ, और वो खुदावंद के लिए एक तंबू बनाता है, खैमा बनाता है। उस खैमा में खुदावंद की हजूरी के ऐद के संदूक को रखता है। और राजा दाऊद आपको मालूम क्या करता है, पढ़िए एक वचन सेकंड क्रॉनिकल्स में से, सेकंड क्रॉनिकल्स दूसरा इतिहास उसका 8 अध्याय, सेकंड क्रॉनिकल्स चैप्टर नंबर 8, दूसरा इतिहास उसका 8 अध्याय, चैप्टर नंबर 8, सेकंड क्रॉनिकल्स चैप्टर नंबर 8 और उसके 12 वचन से। हालेलुया। इसका 14 वचन पढ़ता हूं, 14 वचन, उसने अपने पिता दाऊद, 14 वचन पढ़िए, सेकंड क्रॉनिकल चैप्टर नंबर 8। एक्सक्यूज मी, सेकंड क्रॉनिकल चैप्टर नंबर 8, और मैं आपके लिए पढ़ता हूं, इंग्लिश में भी पढ़ता हूं, 14 नंबर वचन से। हालेलुया, हालेलुया। Thank you, Jesus. सुने, यहां पे लिखा है 13 वचन से पढ़ता हूं, वह मूसा की आज्ञा और प्रतिदिन के नियम के अनुसार अर्थात विश्राम और नए चांद और प्रतिवर्ष ठहराए हुए पर्वों की मेरी रोटी के पर्व और सप्ताहों के पर्व झोपड़ियों के पर्व में बलि चढ़ाया करता था। सारे पर्व मनाए जाते हैं किसके, यहोवा के। गुड फ्राइडे ईस्टर क्रिसमस नहीं है इसमें, ये यहोवा के पवित्र पर्व हैं। उसने अपने पिता दाऊद के नियमों के अनुसार याजकों की सेवा के लिए दल ठहराए, लेवियों को उनके कामों पर ठहराया कि हर दिन के प्रयोजन के अनुसार यहोवा की स्तुति और याजकों के सामने सेवा टहल किया करें। हालेलुया। एक एक करके फाटक के पास द्वारपालों को दल दल करके ठहरा दिया, क्योंकि परमेश्वर के भक्त दाऊद ने ऐसी आज्ञा दी थी। किसकी आज्ञा थी ये? परमेश्वर के भक्त दाऊद की। हालेलुया, थैंक यू जीसस। अब आप आइए पहला इतिहास 24 अध्याय में, पहला इतिहास और 24 अध्याय में आपको मैं लेकर चलता हूं, पढ़िए मेरे साथ ध्यान से, देखिए बहुत अद्भुत चैप्टर है। पहला इतिहास 24 अध्याय, अब यहां सुने 1 वचन से, फिर हारून की संतान के दल थे, हारून के पुत्र नदाब अबीहू एलियाजर ईतामार, परंतु नदाब और अबीहू अपने पिता के सामने पुत्रहीन मर गए। अबीहू और नदाब ने गलत काम किया, स्ट्रेंज फायर यहोवा को चढ़ाया और यहोवा की हजूरी में से आग आई और अबीहू और नदाब को मार दिया। हालेलुया, यहोवा परमेश्वर ने, जब हारून के बेटे मर गए अबीहू और नदाब, यहोवा परमेश्वर ने हारून को अपने बेटों के मरने के ऊपर विलाप भी नहीं करने दिया, क्योंकि हारून के बेटों ने शैतानी काम किया। हालेलुया। तो अब आप देखें आगे, इसके लिए याजक का नाम एलियाजर और ईतमार, दो याजक रह गए। अब इसके दो बेटे जो दूसरे बचे, एलियाजर और ईतमार, दो बेटे, उसके दो बेटों में से 24 बच्चे निकले हैं। अब आगे पढ़ें आप, एलियाजर के वंश के मुखिया पुरुष ईतमार के वंश के मुखिया पुरुष से अधिक थे, ये बांटे गए। अब देखें इसका 4th वचन है, ये वर्स नंबर 4, अर्थात एलियाजर वंश के पितरों के घरानों के 16 और ईतमार के वंश के पितरों के घराने के 8, 24, पहला इतिहास 24 का वर्स नंबर 4, इनके नाम लिखे हैं सबके, 16 और 8, 24, ये 24 याजक हैं भाइयों बहनों, ये 24 याजक जो हैं 24 आवर्स यहोवा की स्तुति करते हैं, 24 घंटे हैं और 24 याजक हैं। हालेलुया। और ये पहरों के लिहाज से यहोवा के आगे सेवा करते हैं, 8 पहर होते हैं, 8 दिया 24, एक एक पहर में 3-3 याजक जाते हैं,
और खुदा उनके आगे जो होगा के आगे 24/7 आराधना चलती है। और दाऊद के तंबू की खास बात क्या है कि दाऊद के तंबू में पर्दा नहीं है, सबकी आंखों के आगे विजिबल है ऐद का सदू। यहोवा का जलाल सब कोई एक्सेस कर सकता है, यहोवा की हजूरी में सब आराधना कर रहे हैं। लेवी, काहिन, याजक, महायाजक, पुरोहित आगे जाके सेवा करते हैं और इज़राइल का घराना पीछे पीछे यहोवा की स्तुति करता है। दाऊद परस्तिश करने वाला खुदावंत का काहिन है, उसने ये 24 प्रीस्ट का ऑर्डर ठहराया है। भाइयों और बहनों, 24 ये याजक हैं, ये 24 याजकों का ऑर्डर है, मलकी सिदक का ऑर्डर। इन 24 याजकों का प्रधान याजक है कौन? यीशु नासरी, जो अनादि काल से यहोवा का याजक है, अनादि काल से यहोवा परमेश्वर का याजक है। खुदा यीशु मसीह वही मलकी सिदक है। हालेलुया। और स्वर्ग के अंदर हम देखते हैं प्रकाशित वाक्य में 24 बुजुर्ग हैं जो यीशु मसीह के सिंहासन के आगे स्तुति और आराधना करते हैं। और हम प्रकाशित वाक्य 5 अध्याय में देखते हैं उनके सर पे सोने के मुकुट हैं। ये 24 जो एल्डर हैं, बुजुर्ग हैं, ये कौन है? ये यही है जो मैं आपको दिखा रहा हूं। देखिए पहला इतिहास 24:4, ये यही याजक हैं। हालेलुया। 12 इज़राइल के गोत्रों से लिए गए हैं, 12 मेमने के चेले लिए गए। मेमने के 12 चेले भी यहूदी हैं। हालेलुया। ये 24 बुजुर्ग हैं जो यहोवा की उपस्थिति में आराधना करते हैं। दे कास्ट देयर क्राउन्स बिफोर हिम, अपने मुकुट उसके आगे उतार के रख देते हैं। आपको मालूम है स्वर्ग में किसी भी एंजल के सर के ऊपर, किसी आर्क एंजल के सर के ऊपर या किसी खरबीम या किसी सराफीम, किसी ऑफनीम, किसी डोमिनियन पावर प्रिंसिपालिटी, किसी भी एंजलिक बीइंग के सर पे आप मुकुट नहीं देखोगे। सर के ऊपर मुकुट केवल उन्हें मिलता है जिन्होंने रिडेम्पशन, जो छुड़ाए गए हैं, जिन्होंने मोक्ष का स्वाद यीशु मसीह के लहू के द्वारा चखा है, अर्थात इंसानी कौम को जो छुड़ाई गई और यहोवा की हुजूर में पहुंची है, उनके सर पे मुकुट रखे जाते हैं। वो अपने मुकुट उसके चरणों में रखते हैं और उसकी स्तुति करते हैं। हालेलुया। ये मलकीसिदक के घराने के याजक हैं भाई और बहनों। इन्हें लावी के घराने के याजक भी दशमांश देते हैं। इब्रानियों 6:20 में लिखा है लेवी भी टाइट देता है इनको। हालेलुया। इब्राहिम ने अपना दशमांश किसको दिया है? मलकीसिदक को दिया है। 14 अध्याय प्रेरितों पर 14 अध्याय उत्पत्ति की पुस्तक में क्या लिखा है कि मलकीसिदक आया। मैं आपको जो वचन दे रहा था सुबह, जहां से हमने खत्म किया था, 14 अध्याय उत्पत्ति की पुस्तक में, चलिए 14 अध्याय में, उत्पत्ति की पुस्तक में 14 अध्याय। हालेलुया। 318 सोल्जर अपने खास ट्रेंड नौकरों के साथ इब्राहिम बड़ी फौजों को हरा के आया, सारा माल लूट के ले आया और अपने भतीजे लूट को छुड़ा लाया। हालेलुया। तो क्या लिखा है यहाँ पे 14 चैप्टर में? हालेलुया। तो ये लिखा 17 वचन में, जब वह कदोल ओमोर और उसके साथी राजाओं को जीतकर लौटा आता था, 14:17, तब सदोम का राजा शाबे नामक तराई में, जो राजा की तराई कहलाती है, उससे भेंट करने के लिए आया। सदोम का राजा आया, लेकिन क्या लिखा है, तब शालोम का राजा मलकीसिदक, एक और राजा आया है, सुपीरियर राजा, राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु। शालोम का राजा है और धर्म का राजा है, मलाख जिदक एंड मलाख शालोम, ये दोनों ही हैं। और यहोवा का परम प्रधान का एल लियोन का महायाजक है। और ये क्या लेकर आता है? और रोटी और दाखरस लेकर आता है। ये बहुत अद्भुत है, रोटी और दाखरस। भाई और बहन, मलकीसिदक रोटी और दाखरस देता है। हालेलुया। रोटी और दाखरस पूरे वचन में है। यूसुफ जब जेल में चला जाता है ना, तो जेल में उसे एक बेकर मिलता है जो रोटी बनाता है, और दूसरा उसे बटलर मिलता है जो राजा को वाइन देता है, दाखरस पिलाता है, रोटी।
रोटी और दाखरस पूरे वचन के अंदर आपको मिलेगी थ्रू आउट द बाइबल। प्रभु भोज क्या है? प्रभु अपनी देह और अपने पवित्र रक्त को हमारे लिए देता है। हालेलुया। ये जो मलकीसिदक सरीखा याजक है, इसका कोई बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, इसका कोई डेथ सर्टिफिकेट नहीं है, ना ये पैदा हुआ ना ये कभी मरेगा। इब्रानियों 5:7 को यशाया 32:15 से कंपेयर करें, कुलिसियों 1:20, रोमियों की पत्री 3 अध्याय और जबूर 110 पढ़िएगा। ये धर्म का राजा भी है, शांति का राजा भी है। ये है अद्भुत प्रभु यीशु मसीह। हालेलुया। आपको मालूम बाइबल में एक झूठा और भी है धर्म का राजा, एडोनाय जिडेक उसका नाम है। फॉल्स है वो, झूठा है। उसके विषय में आप पढ़ेंगे यहोशू की पुस्तक 10 अध्याय का 1-3 वचन। यहोशू उसके संग लड़ाई करता है, उसका नाम है एडोनाय जिडेक। एडोनाय जो वर्ड है वो भी मलाक, उसका मतलब भी मलाक है। मलाक जिडेक, मलकी जिडेक, ये भी मलकी जिडेक है, लेकिन ये झूठा है, इम्पोस्टर है, फ्रॉड है। यहोशू इसके संग युद्ध करता है और विजयी होता है। हालेलुया। ये धार्मिकता का राजा भाई और बहनों। आपको मालूम रोमियो की पत्री 14 अध्याय की एक, रोमियो की पत्री 14 अध्याय और उसके 17 वचन में क्या लिखा है? वहां लिखा राइटियसनेस जॉय एंड पीस इन द होली घोस्ट, दैट्स द किंगडम ऑफ गॉड। रोमियो 14:17 कहता है राइटियसनेस धार्मिकता, शांति और आनंद की भरपूरी, ये है स्वर्ग का राज्य। अब स्वर्ग का राज्य देखना चाहते हैं जहां पे राइटियसनेस, राइटियसनेस का मतलब क्या है? राइट स्टैंडिंग बिफोर गॉड। आप प्रतिदिन ऐसा जीवन जीते हो, प्रतिदिन ऐसी चाल चलते हो कि आप परमेश्वर के हुक्मों से बाहर ना जाओ, परमेश्वर की विधियों को ना तोड़ो, परमेश्वर की आज्ञाओं को ना तोड़ो। आप अपने विचारों में, ख्यालों में पाप ना करो, अपने मुंह के वचनों के द्वारा पाप ना करो, अपने पांव के द्वारा आप कुटिल चाल ना चलो, अपने हाथों से दुष्ट काम ना करो, अपने दिल के अंदर गंदे विचार ना रखो। आपकी देह यहोवा की पवित्र जगवेदी पे जीविता मन भावता पवित्र बलिदान करके चढ़ाई गई हो और आपके अंदर मसीह का मन एक्टिवेट हुआ हो और आप यीशु मसीह के लहू के सारे के नीचे चलते हो और आपने आत्मा के हथियार पहने हो, ये है राइटियसनेस। वो जीवन जीने में जो प्रभु चाहता है, राइटियसनेस पीस, दूसरी चीज है शालोम। असल में राइटियसनेस से, धार्मिकता से ये दो चीजें निकलेंगी। अगर आप धार्मिक जीवन, धर्मी जीवन जिएंगे, पवित्र जीवन जिएंगे, तो आप शांति से भर जाएंगे और आप आनंद से भर जाएंगे। ये दो चीजें आपके अंदर उत्पन्न होंगी। ये है राज्य स्वर्ग का, राइटियसनेस जॉय एंड पीस। ये तीनों आपके अंदर मामूली से झरने की तरह बहते हैं आपके अंदर से। प्रभु ने कहा जो मुझसे पिएगा उसके अंदर से जीवन के जल की धाराएं बह निकलेंगी। ये सोता आपके अंदर से बहता है भाइयों और बहनों, तब है स्वर्ग का राज्य आपके अंदर स्थापित हुआ, परमेश्वर का राज्य। अब देखिए जो सदोम का राजा है वो इब्राहिम हमारे पुरखे से मिलने आता है, लेकिन इब्राहिम किससे मिलता है? दोनों आ रहे हैं। अगर आप वचन पढ़ रहे हो 14 अध्याय उसका 17 वचन, उत्पत्ति 14:17, तो कौन मिलने आ रहा पहले उसको? पहले उसको मिलने के लिए आया है सदोम का राजा, लेकिन 18 वचन में लिखा तब शालोम का राजा। दूसरा राजा कौन मिलने आ रहा है? शालोम का राजा दूसरा आ रहा है मलकीसिदक मिलने के लिए। तो हमारा पुरखा इब्राहिम किससे मुलाकात करता है? मलकीसिदक से। वो सदोम के राजा से नहीं करता, पहले भेंट मलकीसिदक से करता है। वो एलियोन का महायाजक है, वो रोटी और दाख में दूध लेता है और उसने इब्राहिम को आशीर्वाद दिया। क्या आशीर्वाद दिया? परम प्रधान परमेश्वर की ओर से जो आकाश और पृथ्वी का अधिकारी है, तू धन्य है और धन्य है परम प्रधान परमेश्वर जिसने तेरे द्रोहियों को तेरे वश में कर दिया। मलकीसिदक अर्थात प्रभु यीशु मसीह आता है और हमारे पुरखे इब्राहिम से बातचीत करता है। आपको मालूम
यीशु मसीह यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके 8:56 में यहूदियों से कहता है, इब्राहिम से पहले मैं हूं। तो वो उसे कहते हैं, तेरी उम्र तो 50 साल भी नहीं हुई, हमारे पुरखे इब्राहिम को मरे हुए 2000 वर्ष हो गए। तो यीशु मसीह कहता है, तुम्हारे पुरखे इब्राहिम ने मुझे देखा है। यीशु मसीह यहूदियों को बता रहा, मैं अनादि हूं, मैं इटर्नल हूं, मैं अनंत हूं, मैं अजन्मा हूं, हालेलुया, मैं सृष्टि का रचयिता हूं, मैं ब्रह्मांड का मूल हूं, हालेलुया, थैंक यू जीसस। प्रेरितों के काम 7:2 में लिखा है कि यीशु मसीह इब्राहिम को दर्शन देता है और क्या कहता है प्रभु यीशु मसीह इब्राहिम को, इब्राहिम ये जो जीत तुमने पाई है, जो विजय तुझे मिली है और जो धर्म और यश तुझे मिला है, ये तुझे तेरी ताकत से नहीं मिला। ये मत सोचना कि तू बड़ा योद्धा है, शूरवीर है, तूने बहुत जवानों को ट्रेंड किया है, हमको गुरिल्ला लड़ाई आती है और तुम बड़े चतुर हो, इसलिए तुमने इतनी बड़ी फौज को हराया। क्या कहता है, कहता है धन्य है परमेश्वर, परम प्रधान परमेश्वर, जिसने तेरे द्रोहियों को, दुश्मनों को तेरे हाथ में किया है। भाई और बहनों, हमेशा लड़ाई यहोवा लड़ेगा अगर आपका जीवन यहोवा के चरणों में समर्पित है। वो आपका युद्ध लड़ेगा, वो आपको विजय देगा, लेकिन आपके दिलों में उसका राह होना चाहिए, आप उसके चरणों में लिपटे होने चाहिए, तब वो लड़ेगा आपकी लड़ाई। अगर आप पाप में जीवन गुजारेंगे, परमेश्वर के वचनों से दूर कोसों दूर रहेंगे, तो प्रभु आपकी लड़ाई नहीं लड़ेगा। प्रभु इब्राहिम को बता रहा है कि इब्राहिम तू घमंड मत करना, आपको मेरी आवाज आ रही है सभी को, हालेलुया, सबको मेरी आवाज आ रही है, प्लीज यस लिख दीजिए इफ यू कैन हियर मी। अगर आपको मेरी आवाज आ रही है, प्लीज शूट अ मैसेज सेइंग यस, यस लिख दीजिए, मुझे पता लग गया, यस, हालेलुया। तो सुनिए भाई और बहनों, प्रभु परमेश्वर आपकी रक्षा करता है कि आप घमंड में ना आ जाए, आप अपने आप को चतुर न समझने लगे, अपने आप को एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट न समझने लगे, अपने आप को बहुत ताकतवर न समझने लगे। प्रभु हमारे बाप इब्राहिम से कहता है, तेरे परमेश्वर ने लड़ाई लड़ी है, इसलिए तू जीत के आया, हालेलुया। तो क्या हुआ, अब्राहम ने उसको सब वस्तुओं का दशमांश दिया। हमारे पुरखे अब्राहम ने क्या किया, टाइट दिया, किसे, मलकी से देखो। अब देखिए, अभी मूसा की व्यवस्था नहीं आई है, अभी मूसा तो पैदा भी नहीं हुआ है, अभी मूसा तो छोड़िए, अभी इसहाक भी पैदा नहीं हुआ है, अभी याकूब भी पैदा नहीं हुआ है, याकूब में से 12 पुत्र पैदा होंगे, उनमें से चौथी पीढ़ी में जाके मूसा पैदा होगा, लेने के बाद चौथी पीढ़ी मूसा की होगी, जिससे व्यवस्था मिलेगी। अभी कोई व्यवस्था नहीं मिली, लेकिन फिर भी हमारा बाप इब्राहिम मलकीसिदक को टाइट देता है। मलकीसिदक तो दुनिया का मालिक है, राजा है, ब्रह्मांड को बनाने वाला है, उसे टाइट लेने की क्या जरूरत है। यहां पे लिखा है वो दशमांश, आपको मालूम दशमांश पवित्र है। बहुत सारे मसीह लोगों को मालूम नहीं है कि दशमांश इज होली अनटू गॉड, टाइथ इज समथिंग दैट इज सेट अपार्ट, आपने उसे अलग किया यहोवा के लिए, यहोवा की प्रतिष्ठा करते उसके द्वारा। वचन में लिखा अपने दशमांश के द्वारा यहोवा की प्रतिष्ठा करना, ऑनर द लॉर्ड, व्हेन यू गिव टू गॉड यू ऑनर हिम, आप उसका सम्मान करते हैं। समझ रहे हैं मेरी बात, प्रभु कहता है तू यहोवा का सम्मान करना, तब यहोवा तुझे आशीष देगा, तेरे खत्ते जो है वो भरे रहेंगे,
और तेरे दाख रस के कुंड मढ़ते रहेंगे, जैतून के तेल के मटके भरे रहेंगे, और यहोवा स्वर्ग के अपने फाटकों को खोल के। हालेलुया। नो का मतलब क्या? आपको आवाज नहीं आ रही? बताइए मुझे, आवाज नहीं आ रही आपको? मैसेज आया है करमजीत कौर का, नो मैसेज है। बताइए मुझे आवाज आ रही है आपको प्लीज? मैं इसमें टिंग टिंग की आवाज तो सुन रहा हूं। आ रही है आवाज या नहीं? आपको आवाज आ रही है? ऑल गुड समर सिंह, ऑल गुड समर सिंह, नो। तो भाई और बहनों, व्यवस्था के आने से पहले टाइड दिया इब्राहिम ने मलकीसिदक को, और मलकीसिदक ने दशमांश को ग्रहण किया, और मलकीसिदक ने हमारे बाप इब्राहिम को क्या दिया, जिसे हम कहते हैं ब्लेसिंग ऑफ इब्राहिम। ब्लेसिंग ऑफ इब्राहिम, सुन रहे हैं आप? इब्राहिम की बरकतें, उर्दू में कहते हैं इब्राहिम की बरकतें। पूरी दुनिया को इब्राहिम की बरकत में से बरकत दी जाती है। हालेलुया। और आपको मालूम हु इज द ब्लेसिंग ऑफ इब्राहिम? इब्राहिम की बरकत कौन है? खुदावंद यीशु मसीह इब्राहिम की बरकत है। हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह इब्राहिम की बरकत है, जो जमीन की सब कौमों के ऊपर यहोवा परमेश्वर ने उतार दी है। प्रभु चाहता है, प्रभु इब्राहिम को उसी समय बता रहा है जब इब्राहिम इतनी बड़ी लड़ाई को जीत के आ गया, इतने बड़े संग्राम को, तो शैतान भी आ रहा होगा कि इब्राहिम से कहे तू कितना यशस्वी है, कितना शक्तिशाली है, कितना शूरवीर है, कितने रणवांग बांकुरे तेरे 318 फौजी हैं। हालेलुया। लेकिन प्रभु क्या कह रहा है? मलकीसिदक कह रहा है तुझे ये विजय तेरे परमेश्वर यहोवा ने दी है, उसने तेरे दुश्मनों को तेरे वश में किया। भाई और बहनों, यहोवा आपके दुश्मनों को आपके वश में करेगा। सुनिए ध्यान से, वो अगर आप दीन रहेंगे प्रभु के आगे, हलीम रहेंगे, अहंकार घमंड नहीं करेंगे, अगर आप प्रभु के आगे सीधी चाल चलेंगे, कुटिलता से पेश नहीं आएंगे, चतुराई चलाकी से पेश नहीं आएंगे, प्रभु यहोवा आपके दुश्मनों के घुटने झुकाएगा आपके आगे। केवल घुटने नहीं झुकाएगा, आपके लिए बैंकुटिंग टेबल लगाएगा, आप मजे से टेबल पर बैठ के खाएंगे, आपके दुश्मन देखेंगे। हालेलुया। तब क्या किया? तब अब्राहम ने उसको सब वस्तुओं का दशमांश दिया, टोटल टाइट दिया, और मलकीसिदक ने इब्राहिम को बरकत दी, इब्राहिम की ब्लेसिंग। हालेलुया। तब किस वचन में लिखा? तब सदोम के राजा ने अब्राहम से कहा, प्राणियों को मुझे दे और धन को अपने पास रख। अब्राहम ने सदोम के राजा से कहा, परम प्रधान परमेश्वर यहोवा जो आकाश और पृथ्वी का अधिकारी है, उसकी मैं ये शपथ खाता हूं कि जो कुछ तेरा है उसमें से ना एक सूत, ना एक जूती का बंधन, ना कोई वस्तु लूंगा, कहीं ऐसा ना हो कि तू कहने पाए कि अब्राहम मेरे कारण धनी हुआ है। इब्राहिम जान गया जो टाइथ देते हैं प्रभु के लिए फाइनेंशियली परमेश्वर के संग कवनेंट में, टाइथिंग एक कवनेंट है, फाइनेंशियल कवनेंट यहोवा के साथ। आपको मालूम हमारे देश में शायद 95% लोग टाइथ नहीं देते, सुनते हैं बातें, सुन सुन के निकाल देते हैं। रीजन क्या है कि लव फॉर मनी जो है ना, ग्रीड फॉर वेल्थ, वो उनके दिलों पे राज करती है, इसलिए वो टाइथ नहीं दे पाते, देते नहीं, बहुत मीनियल सी ऑफरिंग देते हैं प्रभु को। जैसे कोई खैरात देता है ना किसी को, खैरात ऐसे देते हैं। प्रभु कहता है तुम मैमन की, आपको मालूम प्रभु क्या वर्ड यूज करता है? धन की और परमेश्वर दोनों की सेवा नहीं कर सकते। प्रभु वर्ड यूज करता है मत्ती रचित सुसमाचार के एरमिक वर्जन में, मैमन जो है देवता है पैसे का, जैसे हमारे देश में लक्ष्मी है जिसकी आज रात लोग पूजा कर रहे हैं धन के लिए, क्योंकि लोग धन से व्यवहार करते हैं। भाई और बहनों, धन मेरा नौकर है, यीशु मसीह मेरा स्वामी है, वो मेरे दिल का राजा है, वो मेरा पहला प्यार है। धन मेरा नौकर है, वो मेरी सेवा करता है, मैं यीशु मसीह की सेवा करता हूँ।
हालेलुया. मनी विल बी अ वेरी बैड मास्टर बट मनी विल बी अ वेरी वेरी गुड सर्वेंट. मसीहों को दौलत को अपना नौकर बना के सेवा करवानी चाहिए. अन्य जाति के लोगों की तरह जैसे दादाजी दुकान खोलते हैं ना सुबह, एक बच्चा 10 रुपए की कोई चीज़ लेता है, 10 रुपए का सिक्का लेता है, लाला जी अपने मत्थे से लगाते हैं और चूमते हैं, फिर उसे धूप दुखाते हैं, फिर गले में भी धूप दुखाते हैं. ये काम आपके नहीं, मसीहों के. आपको मनी को प्यार नहीं करना है, जीसस को प्यार करना है. मनी आपके पाँव चूमेगी भाई और बहनों, जहाँ जाएंगे वेल्थ आपके पीछे आएगी. जो मसीह लोग वेल्थ के पीछे, मैं देख लेता हूँ आत्मा में, वो दौलत के पीछे भागते हैं और वो ढाक के 3 पाती रहते हैं, उनके पास कुछ भी नहीं आता जीवन में. मैंने ऐसे लोगों को देखा जिन्होंने परमेश्वर के वचन को लिया, उनकी उनके अंदर ज्योति चमकी, वो प्रभु के संग फाइनेंशियली इंटेग्रिटी में चलने लगे. मैंने देखा परमेश्वर ने उनको घर ले लिया अपना, वो किराए पे नहीं रहे. परमेश्वर ने हर चीज़ उनकी पे ऑफ कर दी, उनके बच्चों को अच्छी शिक्षा दी, उनकी औलाद को विदेशों में ऊंची जगहों पर यहोवा ले गया. क्यों? क्योंकि उनका परमेश्वर के संग फाइनेंशियल कवनेंट था. हालेलुया, थैंक यू जीसस. तो भाइयों बहनों, हमारे पुरखे इब्राहिम ने व्यवस्था के आने से कहीं पहले टाइट दिया और मलकीसेदक को दिया. हालेलुया. और मलकीसेदक से क्या हासिल किया? ब्लेसिंग ऑफ इब्राहिम. अब मैं यीशु मसीह के नाम में लोगों के ऊपर रिलीज करता हूँ इब्राहिम की बरकतें. हालेलुया. मेरा जीवन, अनुसूत जी लिख रही हैं कि आई कैन विटनेस, मेरा जीवन, मैं आपको भाई और बहनों 10 लाख गवाहियां दे सकता हूँ कि कैसे कैसे मुझे प्रभु ने बढ़ाया, गरीबी से निकाला, दुनिया पूरी दुनिया में प्रभु लेके गया मुझे, दुनिया की कीमती से कीमती शहर मुझे दिखाई, महंगे से महंगे दुनिया के होटल्स में मुझे ठहराया, महंगे से महंगी गाड़ियां, महंगे से महंगे कपड़े, हर चीज दी खुदा. लेकिन मैंने भाइयों बहनों अपने जीवन में सीखा ना, झुग्गियों में भी रहता हूं जाके, मेरा दिल मनी की तरफ नहीं है. आई विल नॉट डू फंड रेजिंग, आई विल डू डेट रेजिंग. हालेलुया, हालेलुया. और मैं लोगों को भी वही ज़रूरतें बताता हूँ फेसबुक पे जो जेन्युइन ज़रूरतें होती हैं लोगों की. आपको मेरी आवाज़ आ रही है? बताइए प्लीज़. मेरी आवाज़, मुझे इसके अंदर कुछ खनखन सी सुनाई दे रही है. आ रही है आपको मेरी आवाज़? प्लीज़ यस लिख दीजिए. हालेलुया, हालेलुया. तो भाई और बहनों सुनिए मेरी बात. परमेश्वर के संग फाइनेंशियल कवनेंट में जीवन गुजारी है, परमेश्वर के संग मॉरल कवनेंट रखी है कि आप गंदे लुच्चे काम नहीं करेंगे, एक मॉरल कवनेंट में चलिए. परमेश्वर के संग स्पिरिचुअल कवनेंट में चलिए, परमेश्वर के संग वाचाएं बांध के जी के तो देखिए. ही विल टेक यू प्लेसेस यू नेवर ड्रीम्ड ऑफ, ही विल मेक यू टच द नेशंस ऑफ द अर्थ, He will take you different nations of the world to share your testimony. Only if you love Him with the heart of integrity and purity and holiness. और अपने दिल से पहला प्यार प्रभु के लिए मत खोइए. हालेलुया. बल्कि पहले प्यार किए, पहली मोहब्बत के शोले आपके अंदर यीशु मसीह के लिए बढ़ते ही हैं. हालेलुया. हम दिस मिस्ट्री बेबीलोन और निमरोद के ऊपर सुबह अर्ली मॉर्निंग मैं उठूंगा और इस स्टडी को हम कंटिन्यू करेंगे. मिस्ट्री बेबीलोन का 3rd सेशन, निमरोद के ऊपर हम थोड़ा अध्ययन करेंगे और बहुत सी गहरी बातें हैं इसके संग कनेक्टेड. दानियल नबी की पुस्तक के इसराइलियों के एग्जाइल और दानियल 7 वीक के ऊपर मनन करेंगे. हम काफ़ी दिन तक इसके ऊपर स्टडी करते रहेंगे. हालेलुया. सुबह अगर मैं वीडियो किया तो मैं आपको कुछ दिखाऊंगा भी और आप नोट्स बनाइए. तो सुबह हम फिर मिलेंगे. खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे. हालेलुया. और मुझे भी अपनी प्रार्थनाओं में स्मरण रखिएगा. हम एक दो दिन के अंदर वो मीटिंग करने वाले हैं विधवाओं के लिए, उनको ब्लेस करना है और
120 विधवाओं को हम करेंगे पूरे 2-2.5 महीनों में, और अनाथ बच्चों को और झुग्गी झोपड़ियों में जाके खाना खिलाएंगे, और पास्टर्स की सेमिनार करेंगे जिसमें विल फील द पास्टर्स इंटरेस्टेड। तो इन सब कामों के लिए प्रार्थना कीजिएगा। खुदावंद आप सबको बरकत दे। हालेलुया। सबको जय यीशु मसीह की।